दोस्तों अगर आप लोगों के पास भी कोई पुराना फोन है जिसका साउंड बिल्कुल ही कम हो चुका है, कोई भी वीडियो या ऑडियो देखते हैं या फिर सुनते हैं तो साउंड बिल्कुल ही कम सुनाई देता है, या आप फोन पर किसी से बातें भी करते हैं तो साउंड बिल्कुल ही कम सुनाई देता है, तो आप थोड़ा टाइम निकालकर मेरे इस वीडियो को देख लीजिएगा। आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के साउंड को 2 गुना तक बढ़ा पाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं टेक्निकल वीडियो लेकर इस चैनल पर आते रहता हूं। और साथ ही साथ इस वीडियो को भी दबा के लाइक कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहले हम लोगों को अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है, जिसके थ्रू ही हम अपने मोबाइल के साउंड को 2 गुना तक बढ़ा सकते हैं। तो सिंपली हम लोग को यहाँ पर सर्च कर देना है साउंड बूस्टर। जैसे ही साउंड बूस्टर लिखकर सर्च करेंगे ना, तो हम लोगों के सामने साउंड बूस्टर का ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो इसी एप्लीकेशन को हम लोग को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना है। अब चलिए ओपन पर क्लिक करके बारीकी से सीखते हैं। ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर ये थोड़ा देर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद हम लोगों को यहाँ पर वार्निंग का एक नोटिस देखने को मिलेगा, तो हम लोगों को ओके पर क्लिक कर देना है। अब हम लोग को यहाँ पर अलाउ परमिशन दे देना है। देन इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो हम लोगों को क्या करना है, सबसे ऊपर कॉर्नर पर 3 डॉट का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी पर क्लिक करना है। देन इसके बाद सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही सेटिंग पर क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पर एक एड देखने को मिल जाएगा, तो इसको क्या करना है, क्लोज करना है। अब जैसे एड क्लोज हो जाएगा ना, तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे ऊपर ही मैक्सिमम अलाउ बूस्ट सेट टू 60% का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर हम लोगों को क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मैक्सिमम बूस्ट 60% पर सेट रहेगा, तो हम लोगों को क्या करना है, इसको 80 या 90% पर सेट कर देना है और बैक आ जाना है। अब मैं आप लोगों को अपने मोबाइल के अंदर ही साउंड चेक करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम अपने मोबाइल के यूट्यूब को ओपन करते हैं और यहाँ पर म्यूजिक को ओपन करेंगे। अब म्यूजिक ओपन हो चुका है, तो यहाँ पर चलिए कोई भी एक म्यूजिक को प्ले करते हैं और आप लोगों को साउंड टेस्ट करवाते हैं। तो यहाँ पर एड देखने को मिल रहा है, तो आपको इसका भी साउंड सुनने को मिल रहा होगा। तो अब इस साउंड को देखिए। अब मैं अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज करके आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे ही इसको वॉल्यूम बूस्ट को इंक्रीज करेंगे ना, तो अब अपने मोबाइल के साउंड को सुनेंगे ना, तो काफ़ी ज़्यादा तेज आवाज़ सुनने को मिलेगा, जैसा कि अभी आप लोग सुन सकते हैं। और जैसे ही हम अपने साउंड बूस्ट को कम करेंगे ना, तो देखिएगा मेरे मोबाइल का साउंड बिल्कुल ही कम हो जाएगा, सुन सकते हैं। और जैसे ही इसको बूस्ट करेंगे ना, तो सुनेगा मेरे मोबाइल का साउंड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, सुन सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल के साउंड को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त लोगों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को 2 गुना तक बढ़ा सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।